Hello student, get the equation of ionic product of water, right? Water are unique in their ability of acting both as an acid and a base, right? And therefore, nature of water is an amphoteric, right? In presence of an acid, water act as a base, right? And in presence of base, water act as an acid, right? Up. यहाँ पे हमें क्या पढ़ना है तो कि इन प्रेजेंस ऑफ एन एसिड एच ए राइट इज एक्सेप्ट अ प्रोटॉन राइट एंड एक्ट एज द बेस व्हाइल इन द प्रेजेंस ऑफ बेस बी माइनस इट एक्ट एज एन एसिड राइट बाय डोनेटिंग अ प्रोटॉन राइट इन प्योर वाटर वन एच टू ओ मोलिक्यूल डोनेट वन प्रोटॉन राइट फॉर एग्जाम्पल एच टू ओ प्लस एच टू ओ राइट हियर दिस एच टू ओ राइट कन्वर्टेड इन टू एच प्लस एंड ओ एच माइनस एंड दिस हाइड्रोजन मतलब कि एच प्लस डोनेट टू अदर वाटर मॉलिक्यूल राइट एंड दिस एच टू ओ एक्सेप्ट एच प्लस राइट एंड देयर फोर दिस एच टू ओ एक्ट एज अ बेस राइट मतलब कि वन एच टू ओ मॉलिक्यूल्स डोनेट प्रोटोन राइट एंड एक्ट एज एन एसिड एंड अनदर वाटर मॉलिक्यूल एक्सेप्ट अ प्रोटोन एंड एक्ट एज अ बेस राइट एट द सेम टाइम द फॉलोइंग इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट मतलब कि एच टू ओ प्लस एच टू ओ गिवस रिवर्सिबल रिएक्शन राइट एच थ्री ओ प्लस प्लस ओ एच माइनस राइट एंड द डिसोशिएशन कॉन्स्टेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय राइट इसका डिसोशिएशन कॉन्स्टेंट हम लोग कैसे लिख सकते हैं तो के इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टर राइट हियर एच थ्री ओ प्लस एंड ओ एच माइनस are our product right therefore k is equal to concentration of h3o plus and concentration of oh minus upon concentration of reactant matlab ki h concentration of h2o and concentration of h2o right is equal to h3o plus into oh minus divided by h concentration of h2o square right तो ये जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ h2o square है इज इक्वल टू क्या हम एज्यूम करेंगे 1 राइट एंड it is constant right and within the equilibrium constant to give a new constant right and this h2o multiply with k right therefore k into h2o square is equal to k constant right and k constant is equal to kw right and kw is ionic product of water right and therefore kw is equal to concentration of h3o plus into concentration of oh minus right the concentration has been found experimentally as 1 into 10 raised to minus 7 m at 298 kelvin right means at 298 kelvin concentration of h plus and concentration of oh minus right both are same is equal to 1 into 10 raised to minus 7 right therefore put the value of concentration right in equation kw right so kw is equal to kya hoga 1 into 10 raised to minus 7 and 1 into 10 raised to minus 7 and therefore 1 into 10 raised to minus 14 right so kw for water is equal to 1 into 10 raised to minus 14 m square the very small value 10 raised to minus 14 of kw is indicate the much less self-ionization of water and kw is the equilibrium constant so the value of kw is temperature dependent right matlab ki jaise jaise temperature change hoga the value of kw bhi kya hogi change hogi okay next explain ph scale and ph to hydronium ion concentration in molarity is more conveniently expressed on the logarithm scale known as the ph scale right and definition of ph is equal to ph of a solution is defined as a magnitude of negative power to which 10 must be raised to express the activity of h plus ion ah plus right here ah plus is equal to concentration of h plus right तो हमें क्या लेना है पीएच हम लोग कैसे फाइंड करेंगे तो हमें माइनस में उसका लॉग लेना है राइट और किसका कॉन्सेंट्रेशन फाइंड किसका कॉन्सेंट्रेशन का तो कि एच प्लस के कॉन्सेंट्रेशन का राइट एंड देयरफॉर द डेफिनेशन ऑफ पीएच इज रिटन एज पीएच इज इक्वल टू माइनस लॉग ए एच प्लस राइट एंड माइनस यहाँ पे ए एच प्लस इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस अपॉन मोल
into liter inverse, right? And मोल एंड लीटर इनवर्स इज इक्वल टू वन. अगर हम लोग वो एज्यूम करें तो पी एच इज इक्वल टू माइनस लॉग एच प्लस मिलेगा, राइट? एंड द पी एच स्केल इज ओनली फॉर डायल्यूट सॉल्यूशन, राइट? एंड इन विच पी एच मेथड इज सुटेबल फॉर द सॉल्यूशन हुज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज लेस देन वन मोलर, राइट? लेस देन वन मोलर मीन्स 0.001 या 0.1 या 0.2, राइट? लेकिन 1.1, अगर 1.1 मोलर सॉल्यूशन है तो उसके लिए हम लोग पीएच नहीं मेजर कर सकते, राइट? बिकॉज यहाँ पे हमें क्या बोला है कि जिसका कॉन्सेंट्रेशन लेस देन वन है उसकी हम लोग क्या फाइंड कर सकते हैं, पीएच फाइंड कर सकते हैं, राइट? द कॉन्सेंट्रेशन विथ टेम्परेचर द वेरिएशन इन अ पीएच, राइट, विथ टेम्परेचर आर सो स्मॉल दैट वी आफ्टर इग्नोर इट, राइट? अगर टेम्परेचर बहुत ही लेस है, राइट, तो हम लोग उसे क्या करेंगे, इग्नोर करेंगे, राइट? It should be noted that as the pH scale is logarithmic change in a pH, right? But just one unit also means change in a H plus, right? By a factor of 10. मतलब कि अगर H plus में one unit का भी change हो रहा है तो pH में कितना change होगा, pH factor में 10 का, अरे sorry, पी एच चेंज होगा वन यूनिट से, तो 10 प्लस का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो 10 फैक्टर जितना क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, राइट? तो यहाँ पे आपको एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन दिया हुआ है, उसके दो एग्जाम्पल, राइट? एक एग्जाम्पल मैं आपको करवा रही हूँ, एक आपको अपने आप से खुद करना है, राइट? तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज इक्वल टू 1 × 10⁻², राइट? एंड देयरफॉर पी एच इज इक्वल टू माइनस लॉग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस है, राइट? तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज इक्वल टू 1 × 10⁻², राइट? अब हम क्या करेंगे, ये मल्टीप्लीकेशन में है तो अगर उसका लॉगरिथम हम लोग फाइंड करें तो वो एडिशन हो जाएगा, राइट? माइनस को कॉमन ही लिखते हैं, तो लॉग 1 प्लस लॉग 10⁻², राइट? तो लॉग 1 का आंसर क्या आएगा, 0 आएगा, तो बाकी क्या रहा, माइनस लॉग 10⁻²। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, जब भी लॉगरिथम फाइंड करें तो जो पावर है, राइट, वो रेस टू जो पावर है वो कहाँ पे चला जाएगा, इसके मल्टीप्लीकेशन में, तो माइनस टू और लॉग 10 का आंसर क्या आएगा, 1 आएगा, राइट? मतलब कि -2 × 1 इज इक्वल टू -2, एंड यहाँ पे भी माइनस, ये माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, तो आंसर क्या मिल जाएगा, +2। तो है इफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज इक्वल टू 1 × 10⁻², सो द पी एच ऑफ द सॉल्यूशन इज इक्वल टू 2, राइट? अब आप लोगों को क्या कैलकुलेट करना है कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज इक्वल टू 1 × 10⁻³, राइट? तो उस टाइम पे उसकी पी एच क्या आएगी, तो कि 3 आएगी, राइट? यहाँ पे आपको आंसर दिया हुआ है, लेकिन आपको पर्टिकुलर मेथड से, राइट, कौन सा इक्वेशन यूज करके पी एच इज इक्वल टू माइनस लॉग एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस, राइट, ये इक्वेशन यूज करके आपको क्या करना है, उसकी पी एच कैलकुलेट करनी है, ओके? Write the methods of measurement of pH of the solution, right? So measurement of pH of a solution is a very essential, right? And as its value should be known when dealing with a biological and cosmetic application, right? मतलब जब हम लोग biological और cosmetic कोई भी चीज़ produce कर रहे, right? बना रहे, तो उस time पर उसकी हमें pH पता होनी चाहिए, राइट? अगर हमारे जो कॉस्मेटिक एप्लीकेशन है, राइट, जो हमारा कॉस्मेटिक मटेरियल है, अगर उसकी पीएच फॉर एग्जांपल 1 है या 2 है, तो वो क्या हो गया, वेरी एसिडिक हो गया, राइट? तो उसकी वजह से क्या होगा, हमारी स्किन पे प्रॉब्लम हो सकती है, राइट? तो उसके लिए उसकी पीएच हमें पता होनी ज़रूरी है, राइट? तो रफली पीएच एंड पीएच पेपर, द पीएच ऑफ अ सॉल्यूशन कैन बी फाउंड रफली विद द हेल्प ऑफ अ पीएच पेपर, राइट? एंड दैट हैज अ डिफरेंट कलर इन अ सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंट पीएच। तो जो डिफरेंट पीएच मीटर होते हैं और वो पीएच मीटर में डिफरेंट कलर होते हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम लोग उसकी पीएच फाइंड कर सकते हैं, राइट? आपकी बुक में ऐसे डिफरेंट 4 पीएच पेपर के पर्टिकुलर कलर दिए हुए हैं, राइट? आप लोग वो बुक में देख सकते हो। According to the following figure, the pH in the range of, pH की range क्या है, 0 से लेके 14 तक, right? Can be determined with an accuracy of a
अप्रोक्सीमेटली 0.5 यूजिंग अ पीएच पेपर, राइट? मतलब कि उसमें अगर कोई डिफरेंस आया तो अप्रोक्सीमेटली 0.5 का ही डिफरेंस आएगा, राइट? उतनी एक्यूरेसी से हम लोग उसकी पीएच क्या कर सकते हैं, ये पीएच पेपर से मेजर कर सकते हैं, राइट? एंड अकॉर्डिंग एन एक्यूरेट वैल्यू ऑफ पीएच फॉर अ ग्रेटर एक्यूरेसी पीएच मीटर आर यूज, राइट? अभी हम लोग किसका यूज़ कर सकते हैं, तो कि पीएच मीटर का यूज़ कर सकते हैं. एंड पीएच मीटर इज डिवाइस दैट मेजर द पीएच डिपेंडेंट इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल ऑफ द टेस्ट सॉल्यूशन विथ इन अ 0.001 प्रिसिशन, राइट? एंड पीएच मीटर्स ऑफ द साइज ऑफ अ राइटिंग पेन, जो पेन हम लोग राइटिंग के लिए यूज़ करते हैं ना, उसी साइज का वो पीएच मीटर आता है, राइट? आर नाउ अवेलेबल इन अ मार्केट. नेक्स्ट, डिराइव द रिलेशन ऑफ पीएच एंड पीओएच, राइट? तो पीएच कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो के माइनस लॉग एच प्लस, राइट? वैसे ही ये पीओएच कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो के व्हेन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओएच माइनस आयन, राइट, आर गिवन. जब हम लोगों को हाइड्रोक्सिल आयन का कॉन्सेंट्रेशन दिया हुआ हो, एट दैट टाइम वी कैलकुलेट पीओएच, राइट? एंड माइनस लॉग OH, concentration of OH minus, right, is equal to क्या हो जाएगा, POH, okay? तो हमें क्या करना है, ये दोनों के बीच का relation find करना है. तो the ionic equilibrium of dissociation of water at 298 Kelvin temperature is as under, right? तो H2O plus H2O converted into H3O plus plus OH minus, right? And we know that KW is equal to concentration of H3O plus and concentration of OH minus, right? And is equal to 1 into 10 raised to minus 14, right? Take a negative logarithm, right? At a both side. Both side का अगर हम लोग negative logarithm ले, तो हमें क्या मिलेगा? Minus log KW is equal to minus log H3O plus into OH minus, right? And minus log 1 into 10 raised to minus 14, right? अब माइनस लॉग 1 इंटू 10 रेस टू माइनस 14 का हम लोग लॉग कैलकुलेट करें तो वो कितना आएगा, तो कि हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, तो कि माइनस लॉग 1 प्लस लॉग 10 रेस टू माइनस 14, राइट? तो माइनस लॉग 1 का आंसर क्या आएगा, 0, राइट? और माइनस लॉग 10 रेस टू माइनस 14 का आंसर क्या मिलेगा, तो माइनस 14 आगे चला जाएगा, राइट? तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस 14, और लॉग 10 का आंसर क्या मिलेगा, 1, राइट? तो इसका आंसर हमें क्या मिलेगा, 14, राइट? अब माइनस लॉग के डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या होगा, तो के पी के डब्ल्यू, राइट? अब क्या करेंगे इसको, तो माइनस कॉमन ही रखते हैं, तो पहले क्या होगा, तो के लॉग एच थ्री ओ प्लस, राइट? और यहाँ पे OH माइनस मल्टीप्लीकेशन में, तो क्या हो जाएगा, प्लस लॉग OH माइनस, राइट? देन अब हम लोग क्या करेंगे, ये ब्रैकेट ओपन करेंगे, तो क्या होगा, माइनस लॉग H3O प्लस माइनस लॉग OH माइनस, राइट? एंड वी नो दैट कि माइनस लॉग H3O प्लस इज इक्वल टू pH, राइट? एंड माइनस लॉग OH माइनस इज इक्वल टू POH, राइट? एंड देयरफॉर PKW, राइट, इसकी जगह पे क्या लिखा है, PKW इज इक्वल टू PH प्लस POH इज इक्वल टू 14.0, राइट? ये इक्वेशन आपको फॉर एग्जांपल, राइट, सम्स के लिए याद रखना है. क्या, तो कि PKW इज इक्वल टू PH प्लस POH, राइट? और PKW की वैल्यू क्या है, तो कि 14, तो 14 इज इक्वल टू PH प्लस POH, राइट? अगर हम लोगों को पीएच और पीओएच दोनों में से कोई भी एक की वैल्यू मिल जाए, तो हम दूसरे की वैल्यू क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट? एंड पीकेडब्ल्यू इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वांटिटी फॉर एक्वियस सॉल्यूशन, राइट? एंड कंट्रोल द रिलेटिव कंसर्न ट्रांसेशंस ऑफ हाइड्रोजन एंड हाइड्रोक्साइल आयन एज देयर प्रोडक्ट इज अ कॉन्स्टेंट, ओके? अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अकॉर्डिंगली एक हमारा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 16, राइट? द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन इन अ सॉफ्ट ड्रिंक, हमें क्या दिया हुआ है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस, राइट, हाइड्रोनियम आयन. तो कौन सा इक्वेशन यूज करेंगे फॉर कैलकुलेटिंग पी एच, तो के माइनस लॉग एच प्लस, राइट? हमें यहाँ पे पी एच ही कैलकुलेट करनी है, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस की जगह पे हम लोग उसकी वैल्यू पुट करेंगे, राइट? तो माइनस लॉग 3.8 इंटू 10 टू माइनस 2, राइट? मल्टीप्लीकेशन में, तो क्या हो जाएगा, एडिशन, राइट? अब ये माइनस को हम लोग कॉमन ही रखते हैं, तो लॉग 3.8, उसका लॉग क्या आएगा, 0.5798, और माइनस यहाँ पे
प्लस लॉग 10 रेस टू माइनस 3 है तो माइनस 3 आगे चला जाएगा, देन लॉग 10, लॉग 10 का आंसर क्या मिलेगा 1, तो 1 इंटू माइनस 3 तो क्या हो जाएगा माइनस 3, माइनस 3 प्लस 0.5798 तो उसका आंसर मिलेगा माइनस 2.4202, राइट। और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो क्या मिलेगा प्लस 2.48, राइट। तो द पीएच फॉर सॉल्यूशन राइट इस समय क्या मिला 2.42, राइट, एंड द सॉल्यूशन इज वो क्या हो गया एसिडिक, राइट। तो द सॉल्यूशन इज एसिडिक, ओके। डिराइव द इक्वेशन ऑफ आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट के ऑफ वीक एसिड HX, राइट। अ वीक एसिड HX दैट इज पार्शियली आयोनाइज इन अ एक्वियस सॉल्यूशन, राइट। पार्शियली आयोनाइजेशन, आयोनाइज मतलब कि सम HX कन्वर्टेड इनटू आयंस, राइट। द इक्विलिब्रियम कैन बी एक्सप्रेस बाय HX plus H2O gives H3O plus plus X minus, right? Here HX and H2O are our reactant and H3O plus and X minus are our product, right? So here at initial state concentration of reactant HX, right, is equal to C. हम लोग उसे C assume करते हैं. Concentration of water is constant, right? And concentration of product as at initial time is equal to zero, right? आफ्टर समटाइम्स मतलब कि आफ्टर समटाइम्स क्या होगा तो कि एच एक्स एंड एच टू ओ कन्वर्टेड इन टू आयंस, राइट। मतलब कि डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन अल्फा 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 इन फॉर प्रोडक्ट एंड माइनस अल्फा फॉर रिएक्टेंट, राइट। देन हम लोग क्या करेंगे कि उसका जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है उसको डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, रिएक्टेंट के लिए मिलेगा माइनस सी अल्फा, प्रोडक्ट के लिए सी अल्फा प्लस सी अल्फा, राइट। बोथ प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, सेम होगा, राइट। अब एट इक्विलिब्रियम टाइम क्या होगा, रिएक्टेंट का सी माइनस सी अल्फा और प्रोडक्ट का क्या होगा एडिशन, मतलब कि सी अल्फा एंड सी अल्फा, राइट। अब इन अ रिएक्टेंट साइड सी माइनस सी अल्फा, राइट, तो C कॉमन निकल जाएगा तो C इन ब्रैकेट 1 माइनस अल्फा और प्रोडक्ट का क्या होगा सी अल्फा, राइट। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच थ्री ओ प्लस इज इक्वल टू सी अल्फा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच माइनस इज इक्वल टू सी अल्फा, राइट। एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट एट इक्विलिब्रियम टाइम C इन ब्रैकेट 1 माइनस अल्फा, राइट। तो देयर फॉर के एफ, राइट, हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर एसिड इज इक्वल टू, उसके लिए हमें पहले क्या फाइंड करना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के, राइट। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टर, राइट। हियर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच टू ओ राइट इज कॉन्स्टेंट, राइट, देयर फॉर एच टू ओ मल्टीप्लाई विथ के, तो के इंटू एच टू ओ इज इक्वल टू के, राइट। तो के कैसे फॉर्म हुआ, तो कि ये हमारे पास ऑलरेडी के है इनटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच टू ओ इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट, देयरफॉर उसे हम लोग एज्यूम करेंगे के डैश, तो के इनटू के डैश इज इक्वल टू क्या होगा के, तो के इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, राइट। लेकिन उसमें हमें कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच टू ओ नहीं लिखना है, राइट, वाई, बिकॉज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच टू ओ इज कॉन्स्टेंट, राइट। अब क्या करेंगे, पुट द वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट एंड रिएक्टेंट, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच थ्री ओ प्लस तो कि सी अल्फा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एक्स माइनस सी अल्फा एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट एट इक्विलिब्रियम सी इन ब्रैकेट 1 माइनस अल्फा, राइट। तो अब क्या होगा, सी सी कट हो जाएगा तो क्या बचेगा, तो कि सी अल्फा स्क्वायर अपॉन 1 माइनस अल्फा, यहाँ पे अल्फा का स्क्वायर है तो स्क्वायर नहीं आएगा, राइट। तो अगर आप लोगों को कोई भी सम्स में ऐसा पूछे कि कैलकुलेट इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर एसिड, राइट, बेस के लिए भी आपको इक्वेशन आएगा, वो भी सेम ऐसे ही करेंगे जिसके बारे में हम लोग पीछे डिस्कस करेंगे, राइट। तो अगर आपको डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पूछा हो तो आप लोगों को क्या करना है, ये मेथड फॉलो करनी है, राइट। हम लोग डिग्री ऑफ डिसोसिएशन लिखेंगे अल्फा अल्फा और उसको इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। तो के इज इक्वल टू सी अल्फा स्क्वायर अपॉन 1 माइनस अल्फा। अगर आप लोगों को ये पूरी मेथड नहीं करनी है तो हम लोग डायरेक्ट भी के इज इक्वल टू सी अल्फा स्क्वायर अपॉन
वन माइनस अल्फा, ये इक्वेशन का यूज कर सकते हैं, राइट? व्हाई? बिकॉज उस टाइम पे जब आप लोगों को डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पूछा होगा कैलकुलेट करना, तो उस टाइम पे आपको वैल्यू ऑफ के भी पता होगी, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन मतलब कि सी भी पता होगा, राइट? तो हम लोग अल्फा क्या करेंगे, इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं. ओके, नेक्स्ट है, राइट कैरेक्टरिस्टिक एंड यूजेस ऑफ के ए, राइट? तो फर्स्ट द वैल्यू ऑफ के इज लार्ज, द स्ट्रॉन्गर इज द एसिड, राइट? मतलब कि के की वैल्यू जो लार्ज होगी वो क्या इंडिकेट करेगा, तो जो एसिड है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग है, राइट? के इज अ डायमेंशनल क्वांटिटी, राइट? एच प्लस ऑफ वीक एसिड एंड पी एच कैलकुलेट यूजिंग द वैल्यू ऑफ के, राइट? कैलकुलेट द आयोनाइजेशन डिग्री अल्फा विथ द हेल्प ऑफ के ए वैल्यू, राइट? पी के ए इज कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द वैल्यू ऑफ के ए, राइट? के ए की वैल्यू यूज करके हम लोग पी के ए भी कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट? तो पी के ए इज इक्वल टू माइनस लॉग के ए, राइट? इफ द पी के ए वैल्यू इज मोर देन द एसिड बिकम्स लेस स्ट्रॉन्ग, राइट? मतलब कि पी के ए वैल्यू जितनी ज्यादा होगी ना, वो एसिड क्या होगा, उतना ही लेस स्ट्रॉन्ग होगा, राइट? मतलब कि वीक एसिड होगा. ओके, चलो, डिराइव द इक्वेशन ऑफ आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट के बी, राइट, फॉर वीक बेस. जैसे हम लोगों ने आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट फॉर वीक एसिड किया, वैसे ही सेम है आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट ऑफ वीक बेस, राइट? तो यहाँ पे हम लोग क्या लेंगे, बेस लेंगे MOH, MOH कन्वर्टेड इनटू इन एक्वियस सॉल्यूशन कन्वर्टेड इनटू M प्लस एंड OH माइनस, राइट? इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ M इज इक्वल टू C एंड इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ M प्लस एंड OH माइनस, राइट? मतलब कि प्रोडक्ट इज इक्वल टू जीरो, राइट? आफ्टर समटाइम्स इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन में क्या हो जाएगा, माइनस सी अल्फा, मतलब कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ऐड होगा, राइट? और प्रोडक्ट में क्या हो जाएगा, प्लस सी अल्फा, राइट? एट इक्विलिब्रियम टाइम क्या हो जाएगा, सी माइनस सी अल्फा, और यहाँ पे जीरो प्लस सी अल्फा, जीरो प्लस सी अल्फा, राइट? बिकॉज यहाँ पे एडिशन होगा, राइट? अब यहाँ से सी सी कॉमन निकल जाएगा, तो सी इन ब्रैकेट क्या होगा, वन माइनस अल्फा, राइट? अब जो मेथड हम लोगों ने एसिड के लिए की थी वही मेथड करेंगे, राइट? लेकिन आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट फॉर वीक बेस है, तो वीक बेस के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, के बी. तो के बी इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस इंटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस, राइट? डिवाइडेड बाय कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, मतलब कि एम ओ एच, राइट? तो हियर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एम प्लस इज इक्वल टू सी अल्फा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस इज इक्वल टू सी अल्फा, एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एम ओ एच इज इक्वल टू सी इंटू वन माइनस अल्फा, राइट? तो सब वैल्यू हम लोग यहाँ पे पुट करें, तो के बी इज इक्वल टू सी इंटू अल्फा इंटू सी इंटू अल्फा अपॉन सी वन माइनस अल्फा. तो सी क्या हो जाएगा, कट. तो के बी का इक्वेशन हमें क्या मिलेगा, सी अल्फा स्क्वायर अपॉन वन माइनस अल्फा. सी मिल गया हमें इक्वेशन फॉर के बी, सी अल्फा स्क्वायर अपॉन वन माइनस अल्फा, राइट? एंड दिस इक्वेशन वन टू एंड थ्री आर आयोनाइजेशन कॉन्स्टेंट इक्वेशन ऑफ आयोनिक इक्विलिब्रियम ऑफ बेस, राइट? यहाँ पे ये फर्स्ट इक्वेशन तो हम लोगों ने किया, ये थर्ड इक्वेशन भी किया, राइट? तो अब ये सेकंड इक्वेशन कहाँ से आया, तो कि अगर हम लोगों को कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस कैलकुलेट करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, एम ओ एच मल्टीप्लाई बाई के डब्ल्यू, राइट? और यहाँ पे ओ एच स्क्वायर है, तो के बी, सॉरी नॉट के डब्ल्यू, हाँ के बी, के बी इंटू एम ओ एच का हम लोग क्या निकालेंगे, स्क्वायर रूट, राइट? तो हमें क्या मिल जाएगा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस, राइट? ये थियरी इंपॉर्टेंट है फॉर सम्स, राइट? नेक्स्ट, राइट अ कैरेक्टरिस्टिक एंड यूजेस ऑफ अ वीक बेस इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट के बी, राइट? तो इफ द वैल्यू ऑफ के बी इज मोर देन बेस इज अ मोर स्ट्रॉन्ग, राइट? अगर के बी के वैल्यू ज्यादा है, तो वो जो बेस है वो क्या होगा, स्ट्रॉन्ग बेस होगा, राइट? के बी इज अ डायमेंशनलेस क्वांटिटी, राइट? मतलब उसका कोई यूनिट नहीं है. के बी द हेल्प ऑफ विद द हेल्प ऑफ के बी कैलकुलेट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस ऑफ वीक बेस, राइट? एंड देन पी ओ एच, राइट? इफ वी नो द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस एंड वी कैलकुलेट पी ओ एच, राइट? द इक्वेशन फॉर पी ओ एच इज इक्वल टू माइनस लॉग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस, राइट? देयर फॉर इफ वी नो दैट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओ एच माइनस, वी कैन कैलकुलेट पी ओ एच ऑफ दिस सॉल्यूशन, राइट? एंड
ये pOH की वैल्यू अगर हमें पता हो तो उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट pH. ओके, द आयोनाइजेशन डिग्री अल्फा ऑफ बेस कैन बी कैलकुलेटेड बाय वैल्यू ऑफ KB, राइट. अगर हम लोगों को KB की वैल्यू पता है, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन पता है, राइट, तो उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, राइट, मतलब कि डिसोशिएशन जो हुआ उसकी ये जो अल्फा है वो अल्फा की वैल्यू हम लोग क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट. PKB इज कैलकुलेट बाय यूजिंग द वैल्यू ऑफ KB. अगर हम लोगों को KB की वैल्यू पता है तो माइनस लॉग KB का इक्वेशन यूज करके हम लोग PKB की वैल्यू भी क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, राइट. तो हियर इन दिस टेबल, राइट, आप लोगों को वैल्यू ऑफ KB दी हुई है, राइट. आपको क्या करना है, तो ये PKB इज इक्वल टू माइनस लॉग KB का इक्वेशन यूज करके आपको PKB की वैल्यू क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, राइट. आपको आएगा क्या करना है, माइनस लॉग KB. तो हम लोग फॉर एग्जांपल फर्स्ट के लिए 11 × 10⁻¹, राइट. तो लॉग 1 का आंसर 0 हो जाएगा, देन माइनस लॉग 10⁻¹, तो माइनस 1 आगे आ जाएगा और क्या होगा, लॉग 10, और लॉग 10 का आंसर क्या होगा, 1. तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस. तो वैल्यू क्या मिल जाएगी हमें, +1. ओके, सेकंड और थर्ड के लिए आप वैसे ही कैलकुलेट करना है. ओके.